अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस ऑफ पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान रुबाब शाह नाज़रीन। से मैं मौजूद हूँ लाहौर की मशहूर मार्केट लिबर्टी के अंदर, जहाँ पर मैं लोगों से सवाल करूँगी जो कि मैं पंजाबी में करूँगी कि की नूं पंजाबी च की कहंदे ने, ते आओ लोगों तो पुछदे हैं इहदा जवाब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, की हाल है तुहाडा? शुक्रिया, तुसीं सुनाओ। मैं भी बिल्कुल ठीक हाँ। मैनूं इह दसो, चाबी नूं इंग्लिश च की कहंदे ने? की कहंदे ने? की कहंदे ने? की कहंदे ने? ਉਹੀ ਪੁੱਛਣ ਡਈ ਆ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚਾਬੀ ਨੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਲੋ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਰਹੀ ਆ। ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਕੀ ਮੈਨੂੰ ਪਾਗਲ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਇਹੀ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਕਹ ਰਹੇ ਕੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਚਾਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ? ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਚਾਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਨਹੀਂ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਚਾਬੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? ਕੀ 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 ਉਹੀ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਚਲੋ ਮੈਂ ਦੂਜਾ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ। ਲੱਸੀ ਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਕਿੰਨੀ ਆਉਂਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਕੀ ਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੈਨੂੰ? ਕੀ ਦੀ ਤਾਂ ਆ ਗਈ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਪੁੱਛੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ? ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਾਬੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼, ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਕੀ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕੀ ਵੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਐਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ? ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਚਾਬੀ ਕਹੀਏ। ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਨਾ? ਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਗਲ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਲੱਸੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆਈਏ। ਹਾਂ, ਲੱਸੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਲੱਸੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਗਲਿਸ਼? ਲੱਸੀ ਨੂੰ ਲੱਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ? ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੈਨੂੰ ਲੱਸੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲੱਸੀ। ਲੱਸੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ? ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਕੋਈ ਹੋਰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੋ, ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਫਾਇਦਾ। ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਵਾਲਾ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਲਿਆਓ ਬਾਬਾ। ਫਿਰ ਦੱਸੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕੁਝ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਥਾ, ਮੰਨ ਜਾਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਅਨਪੜ੍ਹ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਵਾਂ। ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਠੀਕ ਠਾਕ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ। ਹਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਪੁੱਛ ਲਓ। ਹੋਰ ਕੁਛ ਪੁੱਛਾਂ? ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦੀਆਂ। ਦੱਸੋ ਲੱਸੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਪੁੱਛ ਲਓ ਕਿ ਉਰਦੂ 'ਚ ਪੁੱਛ ਲਓ? ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਕੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨੇ? ਆਸਾਨ ਜਿਹਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਲੱਸੀ 'ਚ? ਲੱਸੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? ਲੱਸੀ ਕਹਿਣਾ ਔਰ ਕਹਿਣਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ 'ਚ? ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ? ਤੁਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰੋ, ਆਪਣੇ ਗੋਲੀ 'ਚ ਕਰਦੇ ਪਏ ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਚਲੋ ਚਾਬੀ ਦਾ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਲੌਕ ਵੀ ਕਹਿ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ। ਲੌਕ ਤੇ ਤਾਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਚਾਬੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਕੋਈ ਲਓ ਨਾ, ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ ਲਓ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਇੰਨਾ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਟੈਲੈਂਟ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਟੈਲੈਂਟ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਮੈਂ ਦੱਸੋ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੂੰ? ਫੇਲ ਕਰੋ, ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਅੰਗਰੇਜ਼ ਨਹੀਂ ਫੇਲ ਹੋ ਸਕਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਤਜਰਬੇ ਨੇ। ਤਜਰਬੇ ਨੇ? ਹਾਂਜੀ। ਹਲੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਨਾ, ਕੀ ਚਾਬੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਹੋਰ ਪੁੱਛ ਲਓ ਕੋਈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਸੀ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਚਾਬੀ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕੀ ਕਰਨ ਦੇ? ਮਿਹਨਤ ਕਿਹੜੀ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਹਲੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਇੱਥੋਂ ਕੀ ਕਰਨ ਆਏ ਹੋ? ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ। ਮਜ਼ਦੂਰ? ਹਾਂਜੀ। ਅੱਛਾ। ਅਸੀਂ ਸੁਨਿਆਰਿਆਂ ਨਾਲ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਾਲ ਮੂਲ ਲਈਦਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ, ਪੁਰਾਣਾ ਮਾਲ ਜਿਹੜੇ ਜਿੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ 'ਚੋਂ ਜੀ? ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ? ਮਤਲਬ ਪੀਟੀਆਈ? ਪੀਟੀਆਈ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਸਪੋਰਟ? ਕਿਉਂ ਨੂਨ ਲੀਗ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਨੂਨ ਲੀਗ ਦਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਅੱਛਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਦਿਲ ਮੁਤਮੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜ਼ਮੀਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਨਾ, ਦਿਲ ਮੁਤਮੇਨ। ਕੋਈ ਦੱਸੋ ਨਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਇਹ ਖਰਾਬੀ ਹੈ। ਖਰਾਬੀ ਹੈ ਦੇਖੋ, ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਕੀ ਕਰਤਾ, ਬਿੱਲ ਦਾ ਕੋਈ ਮਸਲੇ ਮਸਾਇਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਦਫ਼ਤਰ ਬੜੇ ਮਸਲੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਬੜੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਆਉਂਦਿਆਂ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਆਵਾਮ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ? ਆਵਾਮ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ? ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸੋਚਿਆ? ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਫਿਰ ਵੀ ਠੀਕ ਸੀ ਆਪਣਾ, ਕੋਈ ਹਾਲਾਂ ਇੱਕ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਹੋਇਆ, ਮੁੰਡਾ ਮੁੰਡੇ ਨਾਲ ਤੇ ਕੁੜੀ ਕੁੜੀ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੈ ਜੀ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ, ਦੇਖੋ ਇਸਲਾਮੀ ਮੁਲਕ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਕੁ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਸਾਡੇ ਦੀਨ ਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਚੈਲੇਂਜ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਖੁਸਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਟਰਾਂਸਜੈਂਡਰ ਵਾਸਤੇ ਕੱਢਿਆ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕੀ ਕਰਨਗੇ? ਉਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਟਰਾਂਸਜੈਂਡਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਸਾਉਣ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਸਾਉਣਗੇ? ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਨੇ ਚੀਜ਼ ਬਣਾਈ ਅਤੇ ਵੇਖੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇਗੀ ਉਹ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਰਜ਼ਾ, ਰੱਬ ਦੀ ਰਜ਼ਾ 'ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ। ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਕਿੱਥੇ ਮਰ ਗਏ, ਫਜ਼ਲੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਖੜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਇਸ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼, ਬੋਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਬੋਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਸਭ ਸੁਣ ਗਿਆ
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਮੌਲਵੀ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਰੱਦ ਤੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ੂ ਆਇਆ ਮੌਲਵੀ ਕੋਈ ਬੋਲਿਆ ਕਿਸੇ ਫਿਰਕੇ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸਿਰਫ ਦੇਖੋ ਕੋਈ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇਤਜਾਜ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਇਹ ਅਸੀਂ अपना हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हाँ साढ़े वास्ते जो मुसलमाना वास्ते बनता वा जो साड़ा दीन कहता वह काम करो ये ना करो कि जो बाहर दे यहूदियों के काम इतने ना करो मेहरबानी बहुत शुक्रिया शुक्रिया जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम कैसे हैं आप जी अल्लाह शुक्र अच्छा मुझे ये बताएं जो बिल पास हुआ है कि लड़का लड़के से और लड़की लड़की से शादी कर सकता है इसके वाले से आप क्या कहना चाहेंगे देखें बीइंग मुस्लिम ये तो बहुत ही गलत बात है और ऐसा तो सोचना वो भी गुनाह है या तो फिर हम अपने आप को मुसलमान ना कहें और वैसे मैं आपको बताऊं दुनिया के किसी भी मज़हब में ये चीज़ जायज़ नहीं है जायज़ नहीं है लेकिन यहाँ पर ये लोग कह रहे हैं क्योंकि इन्होंने अपनी गलती को छुपाने के लिए ये बोला कि ये ट्रांसजेंडर खुसरों के लिए फीमेल्स के लिए ये बिल जारी हुआ है कि वो अपनी इज्जत से ज़िंदगी गुजार सकें उनको राइट्स मिल सकें हाँ ये ट्रांसजेंडर के लिए ये बिल था इसको इनिशिएट वैसे सही आपको बताऊँ तो ये PTI के दौर में किया गया था लेकिन 2018 में हाँ 2018 में उनका जो मकसद था ना वो ट्रांसजेंडर का ही था उनके लिए जो हकूक लेकिन आजकल इसी बिल को मद्देनजर रखते हुए सोशल मीडिया वेबसाइट्स पे काफ़ी ऐसे इश्यूज आ रहे हैं जिसमें लड़के ने लड़के से शादी कर ली लड़की ने लड़की से शादी कर ली आप इसके बारे में क्या कहते हैं ये तो मैं पहले बता चुका हूँ कि ये दुनिया के किसी भी मज़हब में ये चीज़ जायज़ नहीं है इवन अमेरिका में जो LGBT के नाम से उन्होंने तंजीम बनाई हुई है ना वो भी जो है वो जो मज़हब से जो बेजार लोग हैं ना ईसाइत से बेजार हैं उनका तो ईसाई है ईसाइत है ना उनके अंदर तो उन लोगों ने ऐसे इसको मतलब एक वो एक अलग ही तबका है अमेरिका में भी इस चीज़ को अच्छा नहीं समझा जाता ये जो लोग कहते हैं कि वो इसको प्रमोट कर रहे हैं मैं समझता हूँ वहाँ भी किसी भी मुआशरे में इसकी इजाज़त है ही नहीं और ये भी बातें सामने आ रही थी कि नादरा के अंदर अगर कोई लड़की जाके ये बोल दे कि मैं लड़का फील कर रहा हूँ तो उसका जेंडर चेंज कर दे ऐसा कुछ भी नहीं है उस बिल को आप रीड करें उसमें ऐसा कुछ नहीं है हाँ ये ऐसे फिनोमेना फैलाए जा रहे हैं तो ये उनको खुश करने के लिए ना उस जो ट्रांसजेंडर का जो बिल है उसके अंदर कुछ उनको खुश करने के लिए कुछ आपको क्या लगता है कि ट्रांसजेंडर से इनको कोई फायदा है ये ट्रांसजेंडर्स को इस बिल से इसका सियासी फायदा ये उठा रही है ये गवर्नमेंट अमेरिका को खुश करने के लिए पाकिस्तान में ये पॉसिबल है नहीं ना ट्रांसजेंडर वो कह रहे हैं ट्रांसजेंडर को इससे फायदा कोई फायदा है ट्रांसजेंडर्स को इस बिल से हाँ ट्रांसजेंडर को अगर उस बिल को दोबारा पढ़ा जाए अगर उसमें उन्होंने कोई मन मर्जी वाली जो ना की हो तब्दीलियाँ फिर तो उनको फायदा है जो उसका असल मकसद था लेकिन उस बिल की आड़ में अगर ये और कोई खराबी पैदा करना चाहें जैसे आप बता रही हैं कि लड़का लड़की से और लड़की लड़के वो गलत बात है वो हो भी नहीं सकता हमारे पाकिस्तान में ये सिर्फ प्रोपोगेट से ज़्यादा किया जा रहा है ये पॉसिबल ही नहीं है यहाँ मुसलमान नहीं रहते 99% हमारे पाकिस्तान में मुस्लिम है ये कैसे पॉसिबल है नो और अगर आने वाली ज़िंदगी में आगे इसी बिल को हवाले लेकर और इस तरह के बिल जारी किए जाएँ तो इसके वाले से क्या कहेंगे हमारी गवर्नमेंट को कोई पैगाम हाँ गवर्नमेंट को पैगाम यही है कि कोई भी बिल किसी भी मिनोरिटी के लिए ट्रांसजेंडर के लिए जैसे ये बिल जिक्र हो रहा है इसका बार बार उस बिल को नीयत इनकी सही होनी चाहिए जहरी बात है अगर नीयत गवर्नमेंट की सही है तो उसके उसी तबके को फ़ायदा होगा जिसके लिए बिल बनाया जा रहा है लेकिन उस बिल की आड़ में अगर आप गलत चीज़ें प्रमोट करेंगे तो वो तो कोई भी एक्सेप्ट नहीं करेगा उसका तो नुकसान ही होगा इसमें आपका क्या ख्याल है कि इस बिल को जो अभी पास हुआ है इसके कहीं जो नौजवान नस्ल है उसको छूट नहीं मिल गई कि वो किसी भी कुछ भी कर सकते हैं नहीं नहीं वो तो तब पास होगा तब ना इसमें यही तो बता रहा हूँ ये प्रॉब्लम कि हमारी पाकिस्तान के अंदर कानून जो है वो इजाज़त दे देता है कि आप कुछ भी कर सकते हैं नहीं नहीं कानून कोई इजाज़त नहीं देता ये सिर्फ सोशल मीडिया पे लोग लगे हुए हैं यहाँ कोई करके देखे ना फिर देखें होता क्या है आ रहे हैं ऐसे वाकयात सामने कि लड़की ने लड़की से नहीं वो सिर्फ ये है कि मीडिया हाइप क्रिएट करने के लिए अपने आप को फेमस करने के लिए ऐसी हरकतें करते हैं जैसे आपने वो मीनारे पाकिस्तान वाला वाकया देखा हाँ जी तो वो ऐसे ही लोग करते हैं उसको लोग फिर हाइप देते हैं वायरल कर देते हैं मीनारे पाकिस्तान वाला क्या लगता है आपको वो ठीक था नहीं नहीं वो तो इंतहाई वो उस लड़की की भी जो है ना बेसिकली तो गलती उस लड़की ने जिसने पहले अनाउंसमेंट की कि हम मैं आ रही हूँ मेरे फैन आ जाए लेकिन उसने कहा कि मेरे साथ बहुत गलत हुआ है मुझे इंसाफ चाहिए अचानक से फिर उसने दुपट्टा लेकर बैठ के इंटरव्यूज दिए अपने वो तो देखे उसके दो रूप सामने आए उसकी टिकटॉक उठा के देखें उसका वो और ऊपर से वो ये भी मुंह कर गई कि मैंने कभी कोई वल्गर ड्रेसिंग नहीं की नहीं वो तो फिर सबको पता है ना उसका पहला आप देखें सिक्के के दो रुख होते हैं ना ये उसका पहला रुख क्या था दूसरा रुख क्या है वो सब ने देख लिया उसमें तो मेरा ख्याल जो लोग सोशल मीडिया देखते रहते हैं थोड़ी सी उनमें सेंस है उन्हें पता चल गया होगा कि ये गलती किसकी थी ठीक है जो जिन लोगों ने मतलब उसको रिएक्ट किया और उसको उसकी बात पर लेके दावत उसी ने दी
तो गलती दोनों तरफ से हुई है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बेटी, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ। अच्छा अंकल, मुझे ये बताएं कि जो बिल जारी हुआ है कि लड़का लड़के से और लड़की लड़की से शादी कर सकता है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि यह सही है ये? क्योंकि उनका ये कहना कि बिल्कुल ठीक है। नहीं नहीं, ये बिल्कुल सही नहीं है। हमारी कंट्री एक इस्लामिक कंट्री है और हमें ये चीज़ें सूट नहीं करती। ये लूती कौम का काम था, जब लूत अलैहिस्सलाम का ज़माना था उस वक्त ये सब सिलसिले चलते थे। यूरोप में आज भी ये चल रहा है, इंग्लैंड में ये कानून है, ये चल रहा है, मगर हमारे मुल्क में ये बिल्कुल सूटेबल नहीं है। और अगर इसको ये लाए हैं तो बिल्कुल गलत लाए हैं। लेकिन वो अपनी गलती को छुपाने के लिए ये कह रहे हैं कि ट्रांसजेंडर के राइट्स के लिए ये बिल जारी हुआ है कि उनको उनके हकूक मिल सकें। नहीं, ट्रांसजेंडर क्या हकूक, ये हकूक नहीं है कि एक लड़का लड़की शादी करें, जो इस्लामी तरीका है, जो शरीयत के मुताबिक है, ये तरीका इख्तियार करना चाहिए हमें या ये तरीका इख्तियार करना चाहिए जिसका हमें ना इस शरीयत इजाज़त देती है ना इस्लाम इजाज़त देता है। आपके ख्याल से क्या सच में इसको ट्रांसजेंडर्स को इनसे इस बिल से कोई फ़ायदा है, क्योंकि इस्लाम के अंदर तो उनकी शादी है ही नहीं? देखिए, ये जो जिनको हम ये खुसरे कहते हैं या हिजड़े कहते हैं ना, देखिए ये लोग ये भी शादी नहीं कर सकते आपस में जी, क्योंकि इनके पास वो चीज़ ही नहीं है। आप बात को समझ नहीं जी, तो ये उनको क्या फ़ायदा होगा इससे? उनको तो कोई फ़ायदा नहीं है। फ़ायदा अगर ये होगा तो अगर जैसे आप किसी से शादी कर लें या मैं किसी जेंट से शादी कर लूँ बेटी, तो ये शरई तौर पे भी सही नहीं है और कानून भी सही नहीं है। हमारा मुल्क में इस चीज़ को अगर प्रमोट कर रहे हैं ये लोग या इन्होंने बिल पास करना है या कर दिया है, बिल्कुल गुंजाइश नहीं है। एक और फिनोमेना फैल रहा है कि नादरा के अंदर अगर कोई लड़की जाकर बोल दे कि मुझे लड़का फील हो रहा है, कोई लड़का जाकर बोल दे मुझे लड़की फील हो रहा है, तो उसका जेंडर तब्दील कर दिया जाएगा विदाउट मेडिकल टेस्ट? नहीं, विदाउट मेडिकल टेस्ट तो कोई कर ही नहीं सकता, ऐसा कहा जा रहा है। ऐसा कहा जा रहा है ना, तो आपके ख्याल से ये ठीक है? देखिए, अगर बाज़ औक़ात ऐसा होता है बेटी, जब आप बड़ी हो रही होती हैं या बड़ा हो रहा होता है, तो फिर वो उसका कुछ ना कुछ जेंडर तब्दील होता है, तो वो फिर वो मेडिकल साइंस के ज़रिए उसको कन्वर्ट कर देते हैं उसमें। अगर वो उसमें मर्द है और उसमें लड़की के वो ज़्यादा हैं सिम्टम, तो वो उसको ऑपरेशन के जरिए उसको उस तरीके से तब्दील कर ले, वो तो ट्रांसजेंडर कहलाएगा ना? नहीं, ट्रांसजेंडर नहीं कहलाता, वो ट्रांसजेंडर नहीं कहलाता, वो लड़की कहलाएगा बाद में। लड़की कहलाएगा बाद में, क्योंकि उसमें वो चीज़ ज्यादा है, फिर वो शादी कर सकता है, वो शादी कर सकता है। और अगर किसी लड़की में ये चीज़ है तो उसमें जेंट्स के मतलब मेंस के वो जो है ज्यादा वो चीज़ है, उसको बदलिया ऑपरेशन आप उस तरह कर सकते हैं, वो ट्रांसजेंडर नहीं कहलाता। ट्रांसजेंडर तो सीधी सीधी सी बात है, ये भाई खड़े हैं, मैं खड़ा हूँ और हम दोनों शादी कर रहे हैं, यार कैसे कर सकते हैं और कैसे माशरे में रह सकते हैं? बिल्कुल, माशरे में हम कैसे रह सकते हैं? ये जिस मोहल्ले, देखिए आपको सबसे पहले तो आपके घर वाले नहीं रखेंगे, रिश्तेदार नहीं रखेंगे, फिर आपको मोहल्ले वाले नहीं रहने देंगे। हमारी जो गवर्नमेंट है जिसने ये बिल पास किया, उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे? उनको मैं ये पैगाम दूंगा कि वो ज़रा होश के नाखून लें और ज़रा अल्लाह ताला उनको कोई हया शर्म दे और वो इस पे ज़रा खुसूसी तवज्जो दें कि ये हमारे लिए अच्छी बात नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हाला मैनू ऐ दसो कि जड़ी चाबी होंदी है, चाबी दा पता ना, चाबी हर चीज दी चाबी होंदी है, चाबी नु इंग्लिश विच की कहंदे ने? चाबी नु इंग्लिश विच की कहंदे ने? की कहंदे ने? ओ कहते हैं ताले की जान। ताले दी जान? हां जी। ऐ नहीं कहंदे, पता ही की है, अगर चाबी ताला कल्ले दी की करना, चाबी लगेगी तो ओदा सारा कुछ होगा, वरना चाबी नहीं तो ताला बेकार। इंग्लिश विच की कहंदे ने चाबी नु? ऐ तो गल गलत है, मैं तो स्कूल एक दिन भी नहीं गया उत्ते, ते मैं भी नहीं गई। अगर हाँ, थोड़ी इंग्लिश तो सुना दो कुछ। इंग्लिश नहीं आती जी, सानू तो स्कूले भी नहीं गया ना, सानू मैं भी नहीं स्कूल गई। चल फिर रल के दाखला ले ले।
ਕਿਹੜੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਚ ਬਹਿ ਜਾਾਂਗੇ ਪਹਿਲੀ ਚ ਕਿਹੜਾ ਸਕੂਲ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਹਣਾ ਕਿਹਦਾ ਸਕੂਲ ਲੈਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਬਾਜ ਕੇ ਲੈਣਗੇ ਕਿਉਂ ਹਾਂ ਤੂੰ ਇੰਨੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਹੈ ਪੜੇ ਲਿਖਿਆ ਐਂਕਰ ਬਣੀ ਫਿਰਨੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਜ ਕੇ ਲੈਣਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਨਾ ਮੈਂ ਗਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਲੱਗ ਗਈ ਪੜਨ ਦੀ ਕਿਉਂ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦਵਾਤਾਂ ਪੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਕੂਲ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਹਾਲਾ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਨਾ ਲੱਸੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ बहुत अच्छा किता अंकल तुसी बहुत शुक्रिया।